think you should. सो व्हाट्सअप गाइस, मैं हूं राजेश, आप देख रहे राजेश गेमिंग यूट्यूब चैनल। तो आज मैं जो बताने वाला हूँ, जो हमारा न्यू इवेंट आया है, तो यहाँ पर चले जाने के बाद भाई गन स्किन दे रहा है। यहाँ पर देख सकते हो, एक जो है एक्समिट का और एक A94 का। तो हम जो है भाई, जो पार्ट 1 था पहले इसको कलेक्ट करना 2 1 3 5 करके दे रहे थे, और अभी जो है पार्ट 2 आया है 5 5 करके सब एक साथ दे रहे हैं। तो इसको हम कैसे कंप्लीट करें? तो क्लासिक वगैरह खेलने से नहीं होगा यार, जो है सब 5 5 करके देंगे। तो एक्सएमएट से खेल ले, A94 से खेलना है। तो ये जो है रैंक खेलने से नहीं होगा, क्लासिक वगैरह खेलने से नहीं होगा। तो जो हमें चालू करना होगा वो यार, तो ये पर क्या लिखा, हाँ, तो जो राउंड स्टार्ट करना है वो है टीम डेथ। ये सब जो कालाहारी है वो भी नहीं चल रहा है, कालाहारी दिखा रहा है। और हमें जो चालू करना है वो क्या आप जानते हो क्या? हमें करना है टीम डेथ में चालू। तो टीम डेथ में चालू कर लिया और इसे स्टार्ट करेंगे। अभी स्टार्ट कर दिया। तो ये पर देख सकते हो मेरा N94 का, सॉरी ये वाला नहीं, N94 का मेरा 5 हो चुका है, देख सकते हो। N94 का 5 हो चुका है। अब ये 6 हो जाएगा, देखो। ये बोला, हाँ। अब स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैच स्टार्ट कर दिया है मैंने। स्टार्ट हो रहा है, हो गया। तो अब जो पहले गन है ना, पहले जो गन लेना है M60 वगैरह कुछ भी नहीं लेना है, N94 ही लेना है। या आप एक्सएमएट भी ले सकते हो, कोई भी एक ले लो, एक्सएमएट या जो है हमारा N94। तो यहाँ पर गेम स्टार्ट हो रहा है। अरे यार, इतना लेट क्यों हो रहा है? आ गया। तो मैं N94 लेता हूँ और हमारा मैच स्टार्ट हो गया है। देखो मेरे हाथ में A94 है, तो मैच को मैं तो स्किप करूँगा। इतने बड़ा मैच तो पूरे मैच एक एक्सएमएट या N94 से खेलना है, तो स्किप कर दूंगा मैं। थोड़ी देर रुक जाओ, थोड़ा मैच देख लो, फिर स्किप कर दूंगा। तो यार मर गया। N94 फिर ले लो, तो जाऊंगा। तो अभी हो गया यार, स्किप करते बहुत देख लिया, स्किप कर दिया। तो मैच खत्म हो चुका है और देख सकते हो यहाँ पर जो हमारा बैक हो रहा है, बैक हो गया, हो गया, अरे हो गया, जा हो जा हो जा। तो यहाँ पर बैक हो रहा है, तो हो गया मेरा जो N94 का मैच का जो था वो है था 5। अब देखते हैं कितना हुआ है। कार पे चलते हैं, तो देख सकते हो अब मेरे N94 6 हो गया है। तो ऐसे ही कंप्लीट करना पड़ेगा। तो चलते हैं भाई सेकेंड जॉब टेट की ओर, तो चलते हैं। तो सेकेंड में है हमारा कालहारी में, जो कि कल आने वाला है, अभी कल ही आने वाला है। तो स्तंभ पार्ट्स दिखा रहा है वो मैं, कुछ जगह बहुत ही अच्छे अच्छे जगह बना है। पूरा कालाहारी मैप जो वो हो गया है, देख सकते हो, बहुत ही अच्छा बना है। ओ भाई, क्या हो रहा है यार? तो ये अब, ओ भाई साहब, क्या हड्डी का बना है पूरा का पूरा। EW में फोरेक्स स्कोप लगा हुआ था। दिखाऊंगा, गाड़ी का स्किन आने वाला है न्यू वाला वो। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा स्लो मोशन कर दिया है कि तुम अच्छे से देख सकते हो तुम लोग। ये देखो, वही है गाड़ी का स्किन, देख सकते हो आप लोग।
कार का स्किन ये वाला आने वाला है। तो वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दो, चैनल में न्यू है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो। ये वीडियो पूरी फ्री है, या सब्सक्राइब करने में कोई पैसा नहीं लगता है, तो सब्सक्राइब कर दो एंड बेल आइकन को प्रेस कर दो। लाइक शेयर कमेंट करो प्लीज़ ब्रो, प्लीज़।